You said never let me go. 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 You said हेलो स्वीटी लोग, बाबू लोग, और ये डेज टूर स्टार्ट हो गया है हमारा। और अभी होटल से बाहर जा रहे हैं। होटल बहुत ही होटल बहुत सही है यार। वैसे कल रात को ना बहुत ही दिक्कत हो गई थी, सब कुछ यहाँ पे हाउसफुल था, कहीं पे भी होटल रूम्स कुछ मिल नहीं रहे थे। मतलब ये कल की बात नहीं है, नहीं आज सुबह की बात है। आज सुबह की बात है कि कहीं पे रूम्स मिल नहीं रहे थे। सुबह 6 बजे पहुँच गए थे तब। तो हम ना जैसे ही अंदर एंटर हुए तो पहली होटल में पूछा कि भाई रूम्स कि नहीं है भाई आगे, क्योंकि वही और रूम्स। तो फिर आगे गए और रूम्स नहीं मिले। और फिर यहाँ पे अंदर सिटी में आके यहाँ पे ये होटल जो है ढूंढते आए। एक तो बारिश कंटिन्यूस चालू है यार। रात को इतना भीग गए थे ना हम लोग, जो 1 घंटे मैंने बोला ना कि निकलते हैं यहाँ से, उस 1 घंटे पूरा बारिश। और नीचे से वो कैफे पे ऊपर आए अभी तक वो भी नहीं दिखा सके क्योंकि बहुत बारिश हो रही थी। मेरे को मालूम मैंने कैसे चढ़ाया। बहुत बारिश थी और बहुत गंदा डिसीजन था। हाँ यार, मतलब बहुत गंदा डिसीजन था। लेकिन दूसरी एक चीज़ ये भी है कि अगर ड्राइवर कुछ मतलब नहीं था वहाँ पे वेट करने का, अगर मॉर्निंग हो जाती तो मॉर्निंग पे निकलते, लेकिन बारिश तो फिर भी मिल ही जाती। तो यही वाला सीन था। तो अभी बाइक्स यहीं पे रहने देते हैं और हम लोग निकल चुके हैं। हम थोड़ा घूमने चलते हैं अभी। और बारिश तो अभी से स्टार्ट चालू हुई है। मतलब यहाँ पे अब हम लोग आए हैं घूमने के लिए कि यार घूमेंगे, मज़ा करेंगे, लेकिन ये बारिश इतनी पड़ रही है यहाँ पे, इतनी गिर रही है बारिश, पानी गिर रहा है, बंद ही नहीं हो रही है। सुबह से हम लोग वेट करेंगे, सुबह से हम लोग वेट कर रहे थे कि बारिश बंद होगी, उसके बाद कुछ मज़ा आएगा, घूमेंगे। लेकिन बारिश बंद ही नहीं हो रही है। और अभी चालू ये बंद ही नहीं हो रही। रात की चालू है। और यहाँ से हमने बात की वो होटल वालों से, वो बोल रहे 2 दिन से चालू है, 2 दिन से बंद ही नहीं हो रही है बारिश। और सोचने वाली तो बात ये है कि टूरिस्ट भी बंद नहीं हो रहे, टूरिस्ट भी ऑन एंड ऑन आ ही रहे हैं। टूरिस्ट भग के आ रहे हैं। मतलब पता नहीं कौन लोग हैं, कहाँ से आ रहे हैं, क्या दिक्कत है भाई, क्यों घर पे नहीं रहना है। तो ये वाला सीन हो गया है। बाकी ये मेहुल भाई देखो एकदम मस्त बारबी डॉल बन के घूम रहे हैं। तो अभी निकले हैं घूमने के लिए। देखते हैं, पहले चलते थोड़ा सा घूमते हैं कैसा है। फिर अगर ऐसा लगेगा तो फिर जो दूर के डेस्टिनेशन हैं वहाँ पे बाइक लेके जाएंगे। लेकिन अभी थोड़ा सा निकले हैं बाहर, तो थोड़ा आसपास की जो चीज़ें वो देखेंगे, निक्की थोड़ा सा मज़ा करेंगे, तो थोड़ा मज़ा आएगा। बाकी आपको माउंट आबू दिखाता हूँ। लेक दिन ऊपर चालू करते हैं अलिया चालू कर दीजिए। ये देखो गाइस, ये बारिश हो रही है। ये ग्राउंड है, ये मेहुल भाई, ये निसिल भाई, ये हनुमान जी, ये नगर पालिका, ये आई सर, और ये है माउंट आबू। ये एक अच्छी चीज़ ये और भी मिली है कि जो हम लोगों के होटल है वो एकदम सिटी के बीच में है। मतलब जो मेन मार्केट है उसी के बीच में है। तो मतलब जो घूमने जैसा है, लड़कियां बड़कियां बुलानी हो तो तुरंत आ जाती है, वो भी सस्ते नशे में। हाँ मतलब मयूर भाई थोड़े से ठरकी टाइप इंसान है, आप लोगों को समझ में आ ही गया होगा। बाकी हम सब बहुत अच्छे बच्चे हैं। तो बाकी आपने देख लिया कि मयूर भाई कैसे ठरकी इंसान है। बाकी हम सब बहुत सीधे साधे। पहली होटल देखी उसका 1 दिन का रेंट था 6000। तो हमने बोला साथ में रशियन भी दे रहे क्या। 6000 रुपये एक नाइट का चार्ज कर रहे हैं यहाँ पे। और ना होटल भी कोई इतनी खास नहीं थी यार, लेकिन पता नहीं 6000 रुपये चार्ज कर रहे थे। 15 लाख तो नहीं, वरसाद એટલો બધો ને, વરસાદ મતલબ પલળી જાય એવું તો નહીં। બાઇક લઈને નીકળું હા મને લાગે છે કે અત્યારે વરસાદ ઠંડો છે ને ત્યાં સુધી આગા ગયા હોત ને ક્યાંક તો મજા આવે। અહીંયા આટલા કઈ જ નહીં મળ્યું રે ફરવા જેવું। એટલે આ હોટલ અર્બુદવામાં આપણે ખાવાનું છે। અહીંયા આવી ગઈ कितना क्या आपको? ये रेनकोट पूरा आ जाएगा? हाँ पूरा आएगा भैया, पूरा कोई झूठ बोल के यही वाला है ना? हाँ ये वाला ही बढ़िया रहेगा।
दोस्तों ये नमक कितना ए 4 હું કરવા આ બે જોડે તો છે આ 3 આપી દે दो ही ले लो ઓકે લેક ये नहीं तीन एक ही कलर दो एक ही कलर ब्लू कलर ही दो ये लो ये लो हाँ आपके तो ये छोटे छोटे निक्के निक्के रेनकोट गाइड्स बस बस रेनकोट मिल रहे हैं और ये रेनकोट पहन के घूमेंगे अभी हम लोग मतलब बारिश ज़्यादा गिरेगी तो यार बाकी मौसम देखो यार ये आपको ये औस औस दिख रही है जब हम रात को बाइक पे आ रहे हैं ना तब भी ये वाली औस ना इतनी बढ़ गई थी ना मतलब उनके बीच में से हम उसको चीरते हुए निकल रहे थे बाकी वहाँ पे माउंटेन्स है लेकिन वो सब अब दिखेंगे नहीं सब अभी गुम हो चुका है और यहाँ पे रोड की थोड़ी हालत ख़राब बारिश का एज यूजुअल सीन पहाड़ियाँ हो या कुछ भी हो इंडिया इंडिया है बॉस और ये कुत्ता माउंट आबू का और ये बड़े बड़े खड्डे और ये माउंट आबू की मेन बाजार बोलवन के चला और चलो अभी रेनकोट पहनते हैं खोल जे पैर जे देखो ये सब लोग रेनकोट पहन के ही निकले हुए हैं वाला रेनकोट मिला है और ये जुगाड़ी रेनकोट हमारा जो माउंट आबू के एक दिन तो निकाल ही देगा हम लोगों का और यहाँ में पता नहीं मतलब पेरवानो के सीधा घुस जाने का और ये मयूर भाई आपको दिखा रहे हैं कैसे पहनना है अले हाँ आना तो काना वारो आयो हेड पासो रिप्लेस कराई दिए ना करे नहीं और ये मयूर भाई का सीन हो गया है उनको जो रेनकोट है वो फटा गला मिला है एक जगह उभारीन पहनो तो एनो वीडियो उतारू मेरी बॉडी में फिट होगा ये एक जगह उभारीन पहनो तो एनो वीडियो बनाई लूं आने तो नहीं था पार्टी में पेर तो तो टी-शर्ट नहीं खेतो नहीं अरे बुदू पे डबल एक्सएल ट्रिपल एक्सएल આવી ગયો मजा है तो भाई कॉपी काट ले मित्र आओ तो कहाँ मिल से अरे ले तो तुमने पहना वो कहाँ पे मिलेगा ये तो यार बहुत अच्छा वाला है ये वाला कितने का 250 250 रुपया 250 में तो ये हमें लाए थे पैंट और शर्ट दोस्तों हम लोगों ने जादू मोहन ऑन कर दिया है हम सब लोग अब जादू की दुनिया से आए हुए हैं अब सब लोग अब धूप सेकेंगे और ये देखो यार ये ऐसा होता है रेनकोट अरे हबीबी वेल हबीबी पसंद आती वेल हबीबी कम टू माउंट आबू अरे यार ये उड़ा के चला जाता मेरे को मस्तान वेल हबीबी कम टू माउंट आबू पहुंच गए हैं लेक पे और बारिश अभी स्टार्ट ही है बारिश नहीं रुकने वाली आज जहाँ देखो वहाँ बारिश जहाँ देखो वहाँ बारिश जहाँ देखो वहाँ बारिश बारिश ही बारिश पहली बात तो देखा तो और नॉर्मली यूजुअली होता ये था कि लेक पूरी दिखती थी आज लेक समंदर की तरह दिख रही है मतलब लेक के आगे कुछ है ही नहीं और लेक भी नहीं है लेक बंद है झरने में अबे छतरी निकल झरने में नीचे उतरना वह नहाना सख्त मना है बंद है गेट ज बंद है ना तो यहाँ पे नक्की लेक जो है वो बंद है मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ ये पानी है और उसके आगे माउंटेन्स है लेकिन यहाँ पे ना पानी दिख रहा है ना माउंटेन्स दिख रहे और ये धब्बे आ रहे हैं गाइस अरे ये देखो कैसी लग रही है भाई ओ खाते पीते घर के जादू कैसा लग रहा है बढ़िया लग रहा है पर सामने कुछ दिखाई नहीं दे रहा है या कुछ दिखाई नहीं दे रहा है लेक पूरा का पूरा औस ही औस
આમાં કંઈ જોવાનું તો નહીં, પણ જોઈ લીધું હોત તો મજા આવે. આમ થોડી બોટિંગ વોટિંગ કરી લીધું હોત. बैग वैग तो पहले से भीगे हुए हैं. टेक्निक कपड़े सुखाने की. पहले से बैग वैग तो भीगे हुए हैं और अंदर जो कपड़े थे वो भी भीग गए बैग के साथ साथ, और ऐसे करके सुखाना पड़ रहा है. और फिर अभी वेट कर रहे हैं. देखो यहाँ पे भी सूख रहा है, ये भी सूख रहा है. तो कुछ लोगों को पता नहीं था कि भाई इतनी बारिश होने वाली है, तो उन लोगों ने मतलब अच्छे से पैकिंग नहीं की थी. हमने एकदम सही पैकिंग की थी तो हमारे कपड़े नहीं भीगे, बैग पूरी भीग चुकी है. तो वो जांगिया क्या होकर आया है. मैं पूरा रेडी होके आता हूँ यार. तो फिर मेरे पास है कपड़े, लेकिन अभी वापस बार जाएंगे तो फिर बार कपड़े भीग जाएंगे, तो इसका कोई मतलब नहीं रहेगा. तो अभी थोड़ा वेट करते हैं, जैसे ही बारिश थोड़ी कम होगी वापस दोबारा से निकलेंगे. अभी हमने कुछ एक्सप्लोर ही नहीं किया, क्योंकि वो जो लेक पे हम लोग गए थे वो लेक क्लोज थी, तो वहाँ पे हम बोटिंग भी नहीं कर पाए. तो फिर लेक पे जाने का कुछ फ़ायदा नहीं हुआ. तो अभी सोच रहे हैं कि अगर थोड़ा सा एटमॉस्फेयर क्लियर हो ना, तो हम थोड़ा माउंट की तरफ चलते हैं, क्योंकि वहाँ पे कुछ झरने वरने होंगे और अच्छा वेदर होगा. दोस्तों तो यार ये ना मतलब अभी बहुत मजा गया है भाई, एकदम फुल मौज. हाँ फुल मौज. और अभी यहाँ पे बस रुके हैं. बहुत ही मस्त यार, यहाँ देखो यार कितना मस्त एटमॉस्फेयर है और कितना मस्त माहौल है. और अभी यहाँ पे हम लोग रुके हुए हैं. देखो जीजे 24 की ये जीजे 24 की बाइक यहाँ पे पहुँच चुकी है. जीजे 3 की यहाँ पे गाड़ियाँ पहुँच चुकी है. और ये बहुत ही मौज, एकदम फुल मौज. मस्त एटमॉस्फेयर है यार. यार देखो कितना सब धुम्मस दिख रहा है. बारिश बंद हो गई ना, इस वजह से बहुत ही मस्त लग रहा है यार. और क्या ही बताए यार, बहुत ही मज़ा आ रहा है. तो अभी यहाँ पे थोड़े फोटोज क्लिक करेंगे. ये दोनों देखो यहाँ पे आ रहे, पता नहीं. मयूर भाई बहुत ही खुश, निशिल भाई थोड़े से उखड़े हुए हैं. निशिल भाई को बिल्कुल मज़ा नहीं आ रहा है. वो सोच रहे कि कहाँ इन लोगों के साथ यहाँ मैं आ गया. कपड़े भीने हो गए इसलिए मज़ा नहीं आ रहा. इसके कपड़े भीग गए गाइस. वैसे ये देखो यार क्या ही मस्त एटमॉस्फेयर है. लोकेशन बहुत सही है. अभी यहाँ से आगे जाएंगे थोड़ा तो गुरु शिखर आएगा. वैसे आपको जो कैमरे में दिख रहा है उतना धुंध नहीं है, इससे भी ज़्यादा धुंध है. मतलब आपको ये जो बोर्ड क्लियर दिख रहा है ना, धुंध इतना है कि ये बोर्ड भी क्लियर नहीं है. तो धुंध बहुत ही ज़्यादा है. और यहाँ पे थोड़ा टाइम फोटोज क्लिक करते हैं, उसके बाद आगे चलते हैं.
देखो दोस्तों मौसम एकदम गार्डन हो गया है, बहुत ही मजा आ रहा है यार। मतलब एकदम ठंडी ठंडी पवन चल रही है। क्या बोलते हैं मयूर भाई? यार बहुत ही मस्त एटमॉस्फेयर है यहाँ पे। आप देखो पूरी तरह धुंध दिख रही है हर जगह पे, और ना मजा आ रहा है। मतलब देखो एटमॉस्फेयर बहुत सही है। ये पीछे माउंटेन्स हैं लेकिन नहीं दिखेंगे क्योंकि धुंध इतनी ज़्यादा है। बहुत मज़ा आ रहा है। और ये अभी हम लोग पहुंच चुके हैं अपना जो गुरु शिखर है, वहाँ पे ये चेक पोस्ट आती है ठहरने के लिए। और यहाँ से ऊपर गुरु शिखर जाऊँगा ना। और ये अभी गुरु शिखर जा रहे हैं हम। ये अंबिका है होटल, और ये गुरु शिखर जाने का मस्त रास्ता। और ये वैक्स म्यूजियम है जहाँ पे पता नहीं कोई जा रहा है कि नहीं जा रहा है। यार आप लोग बस एटमॉस्फेयर देखो यार, क्या माहौल है। ये झील देखो, ये धुंध देखो। मुझे पता है दोस्तों बहुत अच्छा नहीं दिख रहा होगा ये यहाँ पे, लेकिन मज़ा बहुत आ रहा है। आप लोग फील कर पा रहे होंगे, रिलेट कर पा रहे होंगे कि कितना मज़ा आ रहा होगा। और टेम्परेचर भी बहुत ही नीचे गिर गया है। टेम्परेचर बहुत नीचे गिर चुका है। और ऐसे बाइक चला रहे हैं हम लोग ऐसे एटमॉस्फेयर में। मयूर भाई अपने फुल बियर का मज़ा लेके बाइक चला रहे हैं। और अभी गुरु शिखर चढ़ रहे हैं हम लोग, और बहुत ही मज़ा आ रहा है यार। और ये वापस से पानी आ गया। दोस्तों अभी हम एक बहुत ही मस्त जगह पे आ चुके हैं, सभी लोग हैं, और जगह बहुत ही शानदार है। पवन मस्त चल रहा है और धुआं दिख रहा है। देखो क्या व्यू है। ये सारे बादल जा रहे हैं, पता है आपको? ये जो दिख रहे हैं ना वो बादल हैं, यही बरस रहे थे सुबह से। और अभी बहुत ही ज़्यादा हम ऊपर आ चुके हैं, ऑलमोस्ट राजस्थान के सबसे 45 डिग्री पे आ गए हैं। और पता नहीं कौन सी डिग्री अभी चल रही है। सी लेवल से 6000 फीट से तो ऊपर है। और बहुत ही मस्त जी अभी 50,000 फीट ऊपर है हम लोग। 50,000 तो फीट ऊपर तो कुछ नहीं है दुनिया में, लेकिन कहने की बात है ये। कहने की बात है। मतलब जिस हालत में अभी ये है ना, ये तो मतलब अभी चांद पे है। इधर से ऊपर जाने का मन तो नहीं है, मन है पर ऊपर जाके चढ़ने का मन नहीं है। ये बस दिक्कत ये है कि मैं बोल रहा हूँ कि ऊपर चढ़ते हैं बहुत मज़ा आएगा, लेकिन ये लोग अभी मना करें कि बस यहीं से रिटर्न चले जाना है। और देखो कितना मस्त बादल जा रहे हैं। ये मैं यही दिखाना चाहता था आपको। देखो ये मुझे नेकेड आइट से दिख रहा है, लेकिन कैमरा में इतना अच्छा नहीं दिख पा रहा है। लेकिन देखो अभी आप अच्छे से दिख पा रहे होगे कि कैसे बादल गुजर रहे हैं। एंड सच ए लवली प्लेस ये, बहुत ही मस्त दिख रहा है। इसी के लिए तो हम इतना परेशान होकर रात को आए थे इतनी बारिश में आपको दिखाने के लिए। हाँ, और हम भी मतलब सबसे पहले तो हम ही देखने आए थे कि अगर अच्छा होगा तो ही आपको दिखाएंगे। देखो पूरा ये जो पूरा पेड़ है ना, ये पूरा का पूरा हरा हरा पेड़ है। और ये सारे बादल ऐसे जा रहे हैं, पवन मस्त ठंडा ठंडा चल रहा है, एकदम मजा आ रहा है। मज़ा आ रहा है। तो दोस्तों लोग अभी बहुत घूम लिया, 4 बज रहे हैं और घूमते घूमते मतलब बिल्कुल पागल ही हो गए हैं। बहुत मज़ा इसलिए आया क्योंकि बीच में बारिश एकदम बंद हो गई और अभी तक स्टार्ट ही नहीं हुई है। तो हम लोग बस ऐसे ही निकले थे कि चलो अभी घूमते हैं बाहर, बारिश नहीं हो रही है, तब तक जैसी बारिश होगी वापस आ जाएंगे। हमने तो रेनकोट भी पहने थे लेकिन बारिश फिर हुई नहीं, तो हम घूमते चले गए 4 बज के पता ही नहीं चला। और अभी हालत इतनी ख़राब है कि मतलब बहुत ही तेज़ भूख लगी थी, तो अभी हम लोग खाना खाने आ गए। ये गुजरातियों का हमारा एक रूल है कि जब हम गुजरात में होते हैं तो गुजराती नहीं खाते हैं, और जब बाहर जाते हैं तो सिर्फ गुजराती ही खाते हैं। तो अभी हमने
पूजा से खाना ढूंढ रहे हैं और ये लोग देखो खाना स्टार्ट कर दिया इन लोगों ने, क्योंकि भूख बहुत ज़्यादा लग गई है सबको। तो चलो अभी खाना खा लेते हैं, उसके बाद का बाद में बताता हूँ। तो दोस्तों अभी हम लोग सो गए थे, खाना खा के जैसे ही दोपहर को आए उसके बाद सीधा सो गए और अभी उठे हैं तो 10 बज रहे हैं और बाहर बारिश चालू ही है। बारिश रुकने का नाम नहीं ले रही है। फिर भी मतलब जब आए थे तब बारिश नहीं थी तो हमने सोचा था कि शायद अब ना हो, तो हम थक गए थे तो हम खाना खा के आके सो गए कि उठ के जाएंगे। लेकिन जितनी बार उठे उतनी बार बाहर देखा बारिश चालू ही थी। तो अभी 10 बज गए हैं, भूख लगी थी तो अभी ये पिज़्ज़ा मंगवाए हैं। डोमिनोज ने इस बार बहुत ही छोटे पिज़्ज़े भेजे हैं यहाँ पे। 700 रुपये का चूना लगा दिया। ये रेगुलर साइज से यहाँ पे पता नहीं। बाहर आ चुके हैं अभी नाइट, मतलब पता नहीं खाना खा लिया लेकिन फिर भी थोड़ा पिज़्ज़ा खा के इतना वो नहीं लगा, तो सोचा कि चलो थोड़ा बाहर घूम लेते हैं और भी कुछ नाश्ता वास्ता होगा तो कर लेंगे, क्योंकि यू नो हंगर इज़ ऑन पीक। एंड अभी बाहर निकले हैं तो यार एटमॉस्फेयर बहुत ही सही है यार। बारिश रुक गई है और सोम का कॉल आ रहा है, तो फिर अभी बाहर निकल चुके हैं घूमने के लिए। थोड़ी नाइट लाइफ देखते हैं, आपको भी दिखा रहे हैं तो, और थोड़ा सा नाश्ता वास्ता भी कर लेंगे। और कुछ लोगों के बहुत ही अच्छे लग चुके हैं, बहुत ही बढ़िया वाले। तो आप सभी से निवेदन है कि अगर आप आबू आना चाहते हो तो प्लीज़ घर पे बता के आओ, वरना गाली खाने के तत्व मौजूद है आबू में। तो फिर अभी हम लोग यहाँ निकले हैं, मैगी खाएंगे पहले और उसके बाद देखेंगे कि अगर और मतलब इच्छा होगी खाने की। अरे यहाँ पे आए हुए पहले हम लोग, ओए यहाँ पे आए हुए हम लोग पहले। दिस इज़ वेरी मेमोरेबल प्लेस, बहुत ही शानदार किस्सा जुड़ा हुआ है इससे, लेकिन उसके बारे में कभी बाद में बात करेंगे। और अभी आप ये देखो माउंट आबू में नाइट लाइफ, एटमॉस्फेयर सही है, मतलब बारिश रुक गई है इतना ही बहुत है अभी के लिए तो। और बहुत सारी शॉप्स जो है मोस्टली बंद हो चुकी है, पता नहीं ये सब नया स्टार्ट हुआ है यहाँ पे, वरना नाइट लाइफ बहुत अच्छी हुआ करती थी, रात को भी शॉप्स चालू रहा करती थी, लेकिन अब पता नहीं क्यों चालू नहीं है। और लोग अपने प्रियतमाओं से बात कर रहे हैं और हम ठहरे सिंगल, तो हम ब्लॉग चालू करके आप लोगों से बात कर रहे हैं, क्योंकि जब तक आप लोग हो तब तक कोई दिक्कत नहीं है ना यार, वरना तो मैं भी कैसा अकेला अकेला लग जाता मेरे को। ये बैगनेट खड़ी हुई है, लोग जा रहे हैं, चिया जला रहे हैं। ये आई लव बियर और ये भी बताओ सब लोग अपनी प्रियतमाओं से बात कर रहे हैं, सिर्फ मैं ही हूँ यहाँ पे जिसके पास बात करने के लिए कोई नहीं है। और मैगी बन रही है, देखो ऐसा है अभी रात को। यही वाला हमने यहीं पे वो ख़रीदा था अपना रेनकोट, तो तभी देखा था आपने कि कितना यहाँ पे हलचल थी, सारी शॉप्स खुली थी। और अभी देखो सारी शॉप्स बंद हो चुकी है, रात के तकरीबन 11 बज रहे हैं और 11 बजे ही सारा सन्नाटा छा गया है पूरा यहाँ पे। ये अंकल की शॉप खुली थी, ये भी बंद कर रहे हैं, देखो ये बस कुछ हमारे जैसे टूरिस्ट दिख रहे हैं, बाकी लोग घर वापस जा रहे हैं। पंडित जी रबड़ी वाले ने कहीं खाऊ छोले भटूरे हैं, तो चलो अभी पंडित जी रबड़ी वाले खुले हैं तो अगर ये कुछ खिलाते तो खा लेते। अभी वैसे पीछे मैगी खाई है हम लोगों ने, लेकिन बारिश हो गई थी इसलिए हम शूट नहीं करी। भैया ख़त्म या कुछ मिलेगा पूरा है? रबड़ी ओए रबड़ी छा रबड़ी। बस यार यही ज़िंदगी में रह गया है। बाहर आए थे, सोचा था थोड़ी देर घूमेंगे, ये मोहतरमा वापस से चालू होगी बारिश और देख सकते हो आप फट गई, ठंडी बहुत लग रही है। ठंडी लग रही है एक तो, और ऊपर से भीग रहे हैं हम थोड़े थोड़े। बारिश एकदम निक्के निक्के चल रही है गाइस, एकदम छोटी छोटी सी बूंदे गिर रही है। और ये देख रहे हो आप पूरी चारों तरफ धुआं धुआं, ये ना बादल है, बादलों के बीच में है अभी, पता नहीं यार, पता नहीं यार, यहाँ पे एटमॉस्फेयर का कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है यार। अभी हमने सोचा था कि वापस घर जाएंगे, मतलब
होटल में जाएंगे, रूम में जाके सो जाएंगे क्योंकि बारिश हो रही है तो खामखा फिर भीग जाएंगे तो एक और नाइट ख़राब हो जाएगी।